तो तुम्हें पता चला? हाँ, 3 दिन में दुनिया खत्म होने वाली है। मतलब अब स्कूल नहीं जाना पड़ेगा। बच्चों, तुम सबको एक एक लेटर मिलेगा। उसमें जो अक्षर होगा उसी अक्षर की विश तुम्हारी पूरी होगी। खोल के देखती हूँ। S for सब्सक्राइब। देखते हैं जो भी ये वीडियो देख रहा है वो चैनल को सब्सक्राइब करता है कि नहीं। हम तो जरूर करेंगे। पी फॉर फोन चाहिए मुझे। ओह फोन, 3 दिन तक रोज इससे फोटो खींचूंगी मैं। मेरी बारी कब आएगी? ओह, बी फॉर बैग चाहिए मुझे। ओह वाओ, इस बैग में सब भर लेता हूँ जो 3 दिन बाद चाहिए मुझे। मुझे भी दे दो। ये क्या है? ए फॉर अनाज चाहिए मुझे। है? कोई दे दो। ये लो। धन्यवाद भैया।